दोस्तों क्या होगा अगर बहुत सारी बोतल से बोट बनाई जाए, क्या बोट पानी में तैर पाएगी? चलिए देखते हैं। वैसे इस एक्सपेरिमेंट को किया है क्रेजी बाय एक्जेक्ट यूट्यूब चैनल वालों ने। इसके लिए सबसे पहले उन्होंने मार्केट से बहुत सारी बोतल को परचेज किया। उसके बाद उन्होंने बोट को बनाना शुरू कर दिया। फाइनली 2 या 3 दिन की मेहनत से बोट बन गई। अब देखते हैं बोट पानी में चल पाएगी या नहीं। उससे भी पहले हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो, जल्दी दबा दिया, घंटी में दबा देना, ठीक है। भाई साहब, बोतल की जो नाव है वो फिलहाल तैर रही है और हमारे